Inhale, exhale. कीजिए, एक्सीलेंट। सर इससे क्या प्रॉब्लम है और ये मुझे समझ में नहीं आ रहा, बताइए ना। उनको जैसे वो मिस कहते हैं हाँ। बचपन से वो बता रहे हैं कि रिब्स पे वो कहते हैं थोड़ा बढ़ गया है वो। हाँ, बढ़ते बढ़ते बढ़ रहा है, हाँ, बचपन में इतना नहीं था। हाँ, तो उनको है ना ऐसा सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, हाँ, वो बता रहे हैं। हाँ, हाँ, और उनका जो मिस अलाइनमेंट है, जैसे आप लेट जाइए। हाँ, मैंने महसूस किया आपके बताने के बाद, पहले तो नहीं ध्यान दी। हाँ, तो मुझे भी महसूस हुआ है कि राइट वाला झुका है, राइट वाला झुका है और लेफ्ट वाला ऊंचा है। हाँ, ये इसने करके दिखाया है राइट। हाँ जी, भी आप देख लीजिए। हाँ देखिए, मैं समझ गई, पता है इसका मुझे। ये नीचे है, हाँ, ये ऊंचा है। हाँ, उल्टा लेट जाइए। ये जी, ये पैर पे ज़्यादा वजन देते हैं। हाँ। उसकी वजह से ये भैया आप ये पैर पे ज़्यादा वजन देते हो। सर ना अभी रिसेंटली राइट साइड में ना जिम में थोड़ा मेरे ख्याल से एक बार स्ट्रेन आया था, ओके और जब भी मैं ऐसे नीचे बैठ के उठ रहा हूँ तो राइट साइड में वजन देके उठ रहा हूँ। ओके। सर ये बाय बर्थ इससे प्रॉब्लम है कि नहीं, ये जो उनको जो है गलत सोता पाँव होता का, ऐसा कुछ है? पाँव का तो उसकी वजह से है कि सोने की वजह से भी नहीं, एक पाँव पे ज़्यादा वजन देने से अनइवन प्लेस में चलने से होता है। अच्छा। या फिर हो तो बहुत टाइम लेता है, एकदम से नहीं होता है, जैसे कपल ऑफ मंथ्स, नंबर ऑफ ईयर्स टाइम लेता है। जैसे 1 महीना भी पाँव रखेंगे तो 30 डेज भी रखेंगे तो एक पाँव पे तो भी नहीं होगा। मतलब वो शुरू से वैसे ही रखता है, उसकी स्टाइल ही वैसी हो गई है। हाँ, ऐसा हाँ, कुछ होगा। हाँ, या फिर ट्रॉमा लगने से इंस्टेंट हो सकता है, मतलब कुछ चोट लग गई या कुछ हो गया तो फिर इंस्टेंट हो सकता है, या गिर गए हाँ। तो इंस्टेंट हो सकता है, नहीं तो इंस्टेंट ऐसा कोई भी चीज़ नहीं होता। इवन स्पॉन्डिलोसिस भी इंस्टेंट नहीं होता है, अच्छा। कोई भी मिसअलाइनमेंट इंस्टेंट नहीं होता। अच्छा, कई सालों से वो वैसा कर रहा होगा। हाँ, जैसे एक दिन मैं ऐसा झुक के लिख लूँगा हाँ। या फिर ऐसा करके मैं लिख लूँगा, या 10-15 दिन भी, तो ऐसा कोई स्पॉन्डिलोसिस होने का चांस ऐसा नहीं रहता। अच्छा, बहुत बहुत लंबा पीरियड हो गया। हाँ, हाँ। अब आपको सर्वाइकल में भी पूछा था ना मैंने, पेन हो रहा था। जी थोड़ा सा था। बैठ जाइए। मेरे एक्चुअली कैसा हो गया ना, मेरे ख्याल से थोड़ा ही ज्यादा कितने में थोड़ा मिसअलाइनमेंट बढ़ गया है। और सर इससे बहुत चेस्ट पेन अगर हुआ होगी के समय समय करीब, बहुत ट्रीटमेंट हुए, उसका क्या क्या हुआ, मुख्यवार क्या? एंजियोग्राफी सब हुआ, उसमें हाँ, कुछ निकला नहीं उसमें जी कुछ नहीं यार। निकला। ईसीजी हुआ, कुछ नहीं निकला। और ये समझ में नहीं आ रहा था, आपका पता चला इससे, तो बोले चलो देखते हैं, टचवुड अच्छा हो जाए। दर्द दे रहा है नेक में? नहीं नहीं, आगे थोड़ा यहाँ राइट में थोड़ा, वहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा। मसल में दे रहा है ना? हाँ हाँ, कोई प्रॉब्लम। अभी वही मसल में थोड़ा सा। ये साइड नहीं, मसल में। पीछे हाँ अब दे रहा है। नेक में दे रहा है। हाँ पीछे में थोड़ा सा। उनको स्पॉन्डिलोसिस है। मतलब किस किस चीज़ में लिख रहा है? यहाँ पे तो एकदम क्या हो गया था ना, हेवीनेस हो गया था, वो हेवीनेस तो खत्म ही हो गया एकदम। अच्छा। और सर शोल्डर में भी मुझे फर्क लग रहा है, देखिए एक कितना ऊंचा नीचा था, अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि काफी, मतलब 90 पैरों का भी सर हुआ है क्या? क्या? हाँ हाँ, आप लेट जाइए, ओके, सीधा लेट जाइए। या उल्टा लेट जाइए।
और शोल्डर का तो बिल्कुल दिख रहा है सर कि हाँ चेंजेस हुआ है। मेन उनका जो प्रॉब्लम था उनको जो बाय बर्थ स्टर्नम का था वो मुझे देखना था कि कितना ठीक होता, अभी वो कितना परसेंटेज में कितना ठीक लग रहा है? 30-40% तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। वो थेरेपेटिक हुआ था, जी जी। अभी आपको कैसा लग रहा है वहाँ पे? अभी तो बहुत बहुत नॉर्मल है सर, लाइक बहुत लाइक फ़र्क तो बहुत समझ में आया अभी। मतलब परसेंटेज में आई वुड से 75 to 80% तो बहुत, मतलब उसके बाद पेन हुआ ही नहीं बेसिकली बोल पेन सकते हुआ हैं नहीं? या। ओके। आपको मतलब जो प्रॉब्लम था वो कब से था? प्रॉब्लम ना डॉक्टर मेरे को यहाँ पे रिकेट बोन तो बचपन से ही है, हाँ बट ना मेरे को कुछ टाइम से मेरे ख्याल होली से के कुछ, समय से हाँ होली के समय से कुछ लोड उठाने की वजह से ना हाँ। पेन बहुत बढ़ गया था वहाँ पे, और ऐसा डकार पॉइंट अटक गई पे। थी, डकार अटक गई थी, उसके लिए उसका ईसीजी भी हो गया और वो एंडोस्कोपी सब कुछ हुआ था सब कुछ हो बेसिकली, गया। बट सब कुछ उसके नॉर्मल वजह था। से यहाँ पे चेस्ट पेन चालू हो गया। ओके। जी, मतलब गैस ट्रैप होने की वजह से भी हो सकता है या कुछ वेट उठाने की वजह से हो गया रहेगा। डॉक्टर्स ने क्या बताया था? कुछ भी नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है। सब बट अभी लास्ट में जब ऑर्थोपेडिक को दिखाया ना हाँ तो इसका तो कुछ सोल्यूशन नहीं है, बोले पेन होता रहेगा, वो पेन बेयर करना पड़ेगा बस बोले। और बोले वो अब नहीं बढ़ेगा, बोले क्योंकि हाइट और एज की रुक गई है तो वो भी रुक जाएगा। हाइट रुक गई, आपकी हेल्थ रुक गई है हाँ तो वो भी रुक जाएगा। और इतने में सर 15-20 दिन पहले वो मैं नीचे बैठी थी और वैसे खड़ा था, ऐसा देखी ना यहाँ आने के पहले मेरी कितनी स्मेल बढ़ गई हाँ। एकदम। मैंने यहाँ आने के पहले बहुत ज्यादा थी, अभी तो नॉर्मल आ गई। अभी तो सर लाइक वो कायरोप्रैक्टिक के बाद में स्वेलिंग यहाँ पे क्या हो गया था ना, ऐसी स्वेलिंग बन रही थी, क्लियर दिखती थी शर्ट के तो बाहर अब तो वो एकदम खत्म ही होगी स्वेलिंग। बहुत फर्क पड़ा सर, थैंक यू सो मच। इट्स माय वर्क, इट्स माय वर्क।